ऐसा क्या हुआ कि मेरे दोस्त को उसकी बाइक का सीट खुलवाना पड़ा। गुड मॉर्निंग गाजीपुर वालों। आज जल्दी से उठकर ब्रश कर लेता हूँ और जैसे ही कॉफी पीने बैठता हूँ तब तक मेरा दोस्त आ जाता है और मैं इसके साथ निकल पड़ता हूँ इसकी गाड़ी बनवाने। आज गाजीपुर में ट्रैफिक कुछ ज्यादा था, अगर आप लोग को वजह पता होगा तो कमेंट में जरूर बताएं। फिर पहुंच जाता हूँ सीट बनाने वाले भैया के पास। यहाँ आते ही भैया ने सबसे पहले सीट खोल दिया और झटपट सीट का चीरहरण कर दिया। चीरहरण करने के बाद पता चला कि सीट पूरा फट चुका है। अब ऐसे गेंडे का वजन संभाल रहा है तो फटेगा ही। फिर भैया ने उसको जोड़ के उसकी सिलाई कर दी। उसके बाद हम लोग आ गए गन्ने का जूस पीने, जो कि 20 रुपया ग्लास था।